फ्रेंड, जैसा कि आप देख ही रहे हैं कि रेलवे ने बहुत सारी वैकेंसीज निकाली है। एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये बम्पर भर्ती है। जी हाँ, रेलवे ने 62,907 पद निकाले हैं और जो वेतनमान है वो है आपका 18,000 से ऊपर। तो फ्रेंड्स, ऑनलाइन प्रिपरेशन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और बम्पर भर्ती है ये रेलवे की तरफ से। जैसा कहा जा रहा था कि रेलवे में बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली है, लेकिन कब आएंगी ये नहीं पता चल पा रहा था। तो आप जैसा देख रहे हैं, रेलवे रिक्रूटमेंट 2018 और बम्पर भर्ती है रेलवे की तरफ से। लेकिन ये जो है, ये बम्पर भर्ती आपकी ग्रुप डी के लिए है। और ग्रुप डी में कौन कौन आते हैं, किन लोगों के लिए है, क्या है क्वालिफिकेशन, सब कुछ देखते हैं इस वीडियो में। तो चलिए आइए देखते हैं। तो ये फ्रेंड्स आपका नोटिफिकेशन है जो आपके सामने है। आप देख रहे हैं कि रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड की तरफ से निकाला गया है, बम्पर भर्ती है, बहुत सारी वैकेंसीज हैं, 62,907 पद हैं जो मायने रखते हैं ग्रुप डी के लिए। तो अभी हम आगे देखेंगे और बात करेंगे कि इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, और ग्रुप डी में कौन कौन से लोग आते हैं, किन लोगों के लिए है, कौन से लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, बहुत कुछ देखेंगे आगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें। न्यू वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करें और उसे सेव करें ताकि न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको इजी से अवेलेबल हो जाए। थैंक यू। तो चलिए आइए देख लेते हैं मेन इम्पॉर्टेंट। और स्टार्टिंग सबसे पहले देख लेते हैं कि ओपनिंग डेट टाइम फॉर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन एंड सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन, यानी आप कब से फॉर्म भर सकते हैं। तो जो फॉर्म है आप वो 10/2/2018 से भर सकते हैं। मतलब फॉर्म आप 10 फरवरी से स्टार्ट हो जाएगा फॉर्म का भरना। इसी तरह क्लोजिंग डेट एंड टाइम फॉर सबमिशन ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो जो कुछ भी होना है ऑनलाइन आपको करना है, ऑनलाइन एप्लीकेशन इसको भरना है, ऑनलाइन आवेदन करना है। तो वो जो है आपका 12/3/2018 तक है, यानी 12 मार्च 2018 तक आप ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। 10 फरवरी से आपके फॉर्म भरे जाएंगे और लास्ट डेट जो है फॉर्म भरने की वो है 12 मार्च। चलिए अब इसमें देख लेते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें, किस माध्यम से आपको फीस जमा करनी है। तो देखिए, ऑनलाइन जो पेमेंट है वो भी ऑनलाइन होना है। नेट बैंकिंग है, क्रेडिट कार्ड से और डेबिट कार्ड के माध्यम से आप अपनी फ़ीस जो है वो जमा कर सकते हैं। SBI बैंक चालान के द्वारा भी और पोस्ट ऑफिस चालान से भी आप जो है फीस भर सकते हैं। याद रखिएगा, फॉर्म भरने की डेट जो है 10 फरवरी से शुरू हो जाएगा और लास्ट डेट जो है वो 12 मार्च है। और ऑनलाइन एप्लीकेशन भरे जाने हैं और ऑनलाइन पेमेंट जो होना है नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड से होगा। चलिए और भी बहुत कुछ देखते हैं। चलिए तो फिर नोटिफिकेशन जो है उसमें देख लेते हैं। आपका सबसे पहले एज देख लेते हैं, एज क्राइटेरिया क्या है। तो एज में देखिए, जो एज है वो कम से कम 18 और ज़्यादा से ज़्यादा 31 साल से ज़्यादा एज नहीं है। तो और जो एप्लीकेबल कब से है, तो 1/7/2018 यानी 1 जुलाई 2018। और इसमें देख लेते हैं जो रिलैक्सेशन आपको मिलता है, अपर एज लिमिट शैल बी परमिटेड बाय द ऑल। तो जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट आपको एज रिलैक्सेशन देती है वो सब चीज़ें दी जाएंगी। एज रिलैक्सेशन जो सेंट्रल गवर्नमेंट देती है उसके अकॉर्डिंग होगा। पे की अगर बात की जाए यानी सैलरी की बात की जाए, तो पे स्केल जो है वो आपका 18,000 होगा, यानी 18,000 तो आपकी वेतन होगी, सैलरी होगी। उसके प्लस है यानी कि उसके जो भी आपको अलाउंस दिए जाते हैं, अलाउंसेंस जो आपको दिए जाते हैं एडमिशन फॉर द पोस्ट के लिए, वो सभी आपको मिलेंगे, क्योंकि हर एक पोस्ट के अलग अलग अलाउंसेंस होते हैं। ये चलिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे एक नज़र देख लेते हैं। तो 10th पास है अथवा ITI होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त इंस्टीट्यूट से, और जो वो ITI होना चाहिए वो NCVT या फिर SCVT से होना चाहिए, अथवा इक्विवेलेंट और नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट NAC होना चाहिए। और ये जो गारंटेड बाय होना चाहिए NCVT, जो NCVT कराता है आपका नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट NAC, वो होना चाहिए।
तो क्वालिफिकेशन जो है वो बहुत ही इसमें कम रखी गई है। 10th आपको पास होना ज़रूरी है। लेकिन एक बात क्लियर कर दूं कि यदि आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं या ग्रेजुएट हैं तो आप भी फॉर्म डाल सकते हैं यदि आपके पास ये क्वालिफिकेशन है, क्योंकि इसमें ITI मांगा हुआ है और 10th है तो आप डाल सकते हैं। यदि जो लोग एग्ज़ाम दे रहे हैं और लास्ट ईयर उनका चल रहा है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब देख लेते हैं आपका रेलवे ग्रुप डी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसमें क्या है। देखिए, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए क्या होना चाहिए, आप फॉर्म भर सकते हैं। तो देखिए, कैंडिडेट हु है पास 10th और ITI और इक्विवेलेंट एग्जामिनेशन कैन सबमिटेड फॉर द रेलवे ग्रुप डी एप्लीकेशन फॉर्म। यदि आप 10th पास हैं और ITI आपके पास है, जो भी हमने जस्ट बताया था, तो आप एप्लीकेशन भर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। लेकिन इफ़ यू हैव अपेयर्ड रिसेंटली इन द एग्जाम एंड वेटिंग फॉर द रिजल्ट देन यू कैन आल्सो सबमिट फॉर द ऑनलाइन एप्लीकेशन। यदि आप ग्रेजुएट कर रहे हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं और आप इंतजार कर रहे हैं अपने रिजल्ट का, फाइनल ईयर में आप हैं, तो आप भी फॉर्म भर सकते हैं। आपके लिए भी अपॉर्चुनिटीज़ है, एक मौका है। चलिए रेलवे ग्रुप डी की सैलरी की बात कर लेते हैं, जो जस्ट अभी हम देख के आए हैं। तो देखिए 18,000 आपकी सैलरी होगी और इसमें जो भी आपका TA DA और हाउस रेंट जो भी मिलता है वो सब आपको बाय रूल, करंट जो रूल इस समय होगा आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का, वो सब कुछ आपको दिया जाएगा। तो यानी सैलरी जो आपकी है 18+ जाएगी, 18,000 के ऊपर जाएगी। तो चलिए फीस की बात कर लेते हैं जस्ट अभी। तो जो इम्पोर्टेंट है, देखिए ऑल दोज कैंडिडेट हु विश टू अप्लाई फॉर दिस वैकेंसीज विल हैव टू अपीयर कैंडिडेट हु बिलोंग टू जनरल कैटेगरी। तो जनरल कैटेगरी के जो लोग हैं उनके लिए फीस जो है 500 रुपये है। और इसी तरह जो लोग OBC ST SC एंड आपके एक्स में आते हैं और फीमेल्स हैं, उनके लिए 250 यानी 250 रुपये फीस है। तो चलिए फिर जो इंडियन रेलवे ग्रुप डी रिक्रूटमेंट 2018 है, तो इसमें डिटेल में देख लेते हैं क्या है, एक नज़र में हम आपको बता देते हैं। तो देखिए ऑर्गेनाइजेशन यानी जिसने वैकेंसी निकाली है वो इंडियन रेलवे है, RRC है, जहां वैकेंसी निकली हुई है। एडवर्टीजमेंट नंबर ये है, आप देख सकते हैं। और रिक्रूटमेंट कैटेगरी जो है वो ग्रुप डी पोस्ट के लिए है, इस चीज़ को याद रखिएगा। ग्रुप डी में कौन कौन सी पोस्ट आती है, किन किन लोगों के लिए है, इसके भी हम आगे चर्चा करेंगे और हम आपको बताएंगे। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है 62,907 हैं। और अगर एज लिमिट की बात की जाए, एज कितनी होनी चाहिए, तो कम से कम 18 और ज़्यादा से ज़्यादा 31 साल होनी चाहिए। एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा जो सेंट्रल गवर्नमेंट का है। क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो 10th और ITI जो है, और ITI कहाँ से होना चाहिए, NCVT या फिर SCVT या अप्रेंटिस जो होता है आपका, उसका सर्टिफिकेट होना जरूरी है। एप्लीकेशन मोड जो है वो ऑनलाइन है, यानी एप्लीकेशन आपको सिर्फ ऑनलाइन से ही भरे जाने हैं। डेट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन यानी कब आप अप्लाई कर सकते हैं, तो 10/2 यानी 10 फरवरी से आप डेट भर सकते हैं, फॉर्म भर सकते हैं। और लास्ट डेट जो है वो 12 मार्च है, यानी 12 मार्च जो है लास्ट और आखिरी डेट है फॉर्म भरने की। कैटेगरी ऑफ रेलवे जॉब जो है तो सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब आपको है, और सबसे बेस्ट जो जॉब होती है वो सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब होती है, आप अच्छी तरह से जानते हैं। तो फ्रेंड बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास है, बहुत बड़ा मौका है। अगर आप एलिजिबल हैं, आपके पास क्वालिफिकेशन है, सब कुछ है, तो आप ज़रूर इसे भरें। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि इसमें जो लेडीज़ हैं, गर्ल्स हैं, फीमेल है, वो भी अप्लाई कर सकती है। तो बॉयज़ एंड गर्ल्स बोथ दोनों लोग इसको भर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। चलिए अब देख लेते हैं मेन इम्पॉर्टेंट चीज़ की पोजीशन अंडर RRC ग्रुप डी वैकेंसी, यानी जो ग्रुप डी आपका है इसके अंतर्गत कौन कौन लोग आते हैं। सबसे बड़ा क्वेश्चन आपके मन में यही उठ रहा होगा कि जो ग्रुप डी वैकेंसी है इसके अंतर्गत कौन कौन लोग आएंगे, क्या पोस्ट होगी। तो चलिए आइए देख लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जब हेल्पर की बात चल रही है तो एक चीज़ मैं और बताना आपको चाहूँगी कि जो रेलवे है समय समय पे बहुत सारी अप्रेंटिस के या फिर ITI के ट्रेनिंग भी देता है। तो बहुत से ऐसे मेरे फ्रेंड्स हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो इस चीज़ को नहीं समझ पाते हैं। रेलवे ये ज़रूर कहता है कि वो जॉब की गारंटी नहीं लेता है, लेकिन वो आपको ट्रेनिंग देगा, और ये बात सही है। लेकिन देखिए, अगर आपने उसके थ्रू आज अगर कोई ट्रेनिंग की होती है, जैसे अप्रेंटिस का है,
अगर आपने उससे सर्टिफिकेट लिया होता, ITI का है कोई कोर्स किया होता और आज जॉब निकली है तो वो आपके काम आता। तो जो ये इसका जो सेंटर है आपका दिल्ली में होता है और रेलवे जो है खुद ही इसकी ट्रेनिंग दिलवाता है, खुद इसकी ट्रेनिंग करवाता है और ये एक अपॉर्चुनिटीज आपको वो दे रहा है कि वो आपको ट्रेनिंग भी करवाता है लेकिन साथ में वो आपको जॉब भी दे रहा है, नौकरी भी दे रहा है। तो फ्रेंड जैसा ग्रुप डी के अंतर्गत देखिए आपके गैंगमैन होते हैं, आप जो जानते हैं रेलवे में, स्विचमैन होते हैं, ट्रैक मैन होते हैं, केबिन मैन होते हैं, लेबर मैन होते हैं, पॉइंट्स मैन होते हैं, हेल्पर होते हैं जो इलेक्ट्रिक होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वाले जो होते हैं, स्टोर वाले होते हैं, स्टोर कीपर जो होते हैं, उनमें बहुत सारे एक तरह से एक ये ग्रुप है और इसके अंतर्गत हेल्पर की ज़रूरत पड़ती है। और की मैन है, वेल्डर है, फिटर है, प्रोटर है और हेल्पर है तो मैकेनिकल में भी है, इंजीनियर में भी है। तो बहुत सारे ऐसे पोस्ट पद हैं जिनके लिए 62,907 पद निकले हुए हैं। तो ये जो है इतने सारे आपके पोस्ट हैं, पद हैं जिनके अंतर्गत वैकेंसीज है। किन में कितने पद हैं वो बाद में क्लियर होगा, हम आपको बताएंगे। लेकिन मेन इंपॉर्टेंट थिंग्स की इस चीज़ को आप याद रखिएगा, कितने सारे पोस्ट हैं और अगर आप अप्लाई करेंगे जिसके लिए आप एलिजिबल हैं उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए एग्ज़ाम की बात कर लेते हैं। तो एग्ज़ाम में अगर देखा जाए तो आपका रिटन एग्ज़ाम होना है सबसे पहले और रिटन एग्ज़ाम में आपका जो 100 क्वेश्चंस हैं 100 मार्क्स के होंगे। 90 मिनट का आपका एग्ज़ाम होगा ये। और इसमें जो सिलेबस की अगर बात की जाए तो आपके इसमें जो पेपर है वो रीजनिंग है, मैथ है एंड देन जीके है। इससे 3 सब्जेक्ट्स के आपके क्वेश्चंस आएंगे। और देन अगर जब आप रिटन एग्जाम्स क्वालिफाई कर लेंगे तो इसके बाद आपको फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा जो कि नॉर्मल ही होगा। देन उसके बाद आपको मेडिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा और उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। चलिए एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो आप देख ही रहे हैं, मेन चीज़ देख लेते हैं। एज लिमिट क्या है देखिए, तो एज लिमिट 18 से कम नहीं होना चाहिए, 31 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। एज रिलैक्सेशन जो आपको मिलेगा वो जो सेंट्रल गवर्नमेंट का होगा उसके अकॉर्डिंग मिलेगा। वैकेंसीज जो है 62,907 पद है। क्वालिफिकेशन जो है 10वीं अथवा ITI है आपका, जो कि इस 2 इंस्टीट्यूट से NCVT या SCVT से होना ज़रूरी है। जो इसके पास अप्रेंटिस सर्टिफिकेट है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएशन जो कर रहे हैं, जो अभी लास्ट ईयर एग्ज़ाम देने वाले हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। मतलब अगर क्वालिफिकेशन एलिजिबिलिटी की बात की जाए तो कम से कम 10th होना अनिवार्य है, ज़रूरी है। सैलरी की अगर बात की जाए तो 18,000 से ज़्यादा आपकी सैलरी जा रही है। एप्लीकेशन मोड यानी फॉर्म कैसे भरना है, तो ऑनलाइन भरना है। जो ऑनलाइन फॉर्म कब से भरे जाएंगे, 10 फरवरी से भरे जाएंगे। लास्ट डेट जो है वो 12 मार्च तक है और जॉब जो है आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है। एक बार फीस देख लेते हैं। जो जनरल कैटेगरी के लोग हैं उनके लिए 500 रुपये फीस है और जो OBC SC और ST एंड जो XCC में आते हैं एंड फीमेल हैं उन लोग या हैंडीकैप्ड लोग हैं उन लोगों के लिए 250 रुपये यानी 250 रुपीज़ फीस है। ये आपके सामने नोटिफिकेशन है, जैसा कि आप देख ही रहे हैं। एज के बारे में है, पे के बारे में है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है। तो आप देख लीजिए 10th पास और ITI फ्रॉम इंस्टीट्यूट रिकॉग्नाइज्ड बाय NCVT और SCVT से मांगा है। आर इक्विवेलेंट नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट NAC guaranteed by NCVT are 10th pass plus National Apprenticeship Certificate NAC guaranteed by NCVT या अथवा 10th पास प्लस ITI फ्रॉम इंस्टीट्यूट रिकॉग्नाइज्ड बाय NCVT और SCVT। तो बहुत अच्छा मौका आपके पास है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ है। अगर आप एलिजिबल हैं, आपके पास क्वालिफिकेशन है तो प्लीज़ आप इसे ज़रूर अप्लाई करिएगा। फ्रेंड्स कोई यदि प्रॉब्लम हो तो आप क्वेरी कर सकते हैं, कमेंट्स करिए। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिए एंड शेयर करिए ताकि सभी तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही वीडियो हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। लेकिन सब्सक्राइब करते वक्त जो बेल आइकन होता है उसको भी आप क्लिक करें और उसमें से आप चूज़ करें नोटिफिकेशन का, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूँ आपको ईजी से अवेलेबल हो जाए और हम जो भी अपडेट डालें वो आपको मिल जाए। चलिए फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।